ठीक है ठीक है। क्या हुआ, कुछ बात बनी? मुबारक हो, तुम्हारी जॉब लग गई। सच में? क्या काम है? देखो कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। उसकी कोई टेंशन नहीं है, मैं हर काम कर लूंगा। क्या काम है? चाचा जी का जो गर्ल्स हॉस्टल है उसमें वॉचमैन की जॉब है। कर लोगे ना तुम? हाँ कर लूंगा। देखो दिल लगा के काम करना। मैं दिल क्या खूब दिल लगा के काम कर लूंगा। कब से जाना है? आज रात से ही जाना है। ठीक है, मैं तैयार होके आता हूँ। अरे सैलरी नहीं पूछोगे कितनी है? क्या इस काम में सैलरी भी है?